कि आजकल की लड़के ना बहुत आशिकी करने लगे हैं, तो उनके लिए कुछ लाइन है कि सिर्फ जिस्म नहीं रूह छू सको तो इश्क करना। अगर जिस्म ही छूना होता तो तुझे भूल कोठे पे नजर आते, ना ही आवारों की तरह तेरे मोहल्ले के चक्कर लगाते। और हाँ, कपड़े उतारना सबूत नहीं वफा का, दुपट्टा संभाल सको तो इश्क करना। कपड़े उतारना सबूत नहीं वफा का, लेकिन उम्र के साथ साथ जवानी भी एक दिन ढलती है। और रही बात दुपट्टे की, तो पहले तुम पहनो तो सही, अगर हम ना संभालें तो हमारी गलती है। और वो मेरी है कहकर हक जताना इश्क नहीं, मैं उसका हूँ कह सको तो इश्क करना। हाँ, वो सिर्फ मेरी थी क्योंकि मैं सिर्फ उसको अपना मानता था। अब उसके दिल में हजारों हैं, शायद ये नहीं जानता था। और रही बात हक जताने की, तो वो मोहब्बत ही क्या जिसमें हम अपना हक न जताएं। वो मोहब्बत ही क्या जिसे पाने के लिए हम अपने हद से न गुजर जाएं। और लड़के हैं, लॉयल रहना तो हमारी फितरत है। लड़की नहीं जो पापा नहीं मानेंगे कह के अपने वादों से मुकर जाएं।